जी अस्सलाम वालेकुम जी गाइस, क्या हाल है सबका। तो ये चेक करें, ये माशाल्लाह से आज हमारे जो देसी बटेर है, फार्मिंग बटेर है, उनके जो चूज़े थे वो माशाल्लाह से निकल रहे हैं आज। तो थोड़े से अंडे में अभी मैंने रखे थे, अभी नए अंडे देने स्टार्ट हुए हैं, तो ये मैंने थोड़े से रखे थे, तो ये माशाल्लाह से निकल रहे हैं। तो अभी थोड़े निकलते हैं रोज़, तो स्टेप बाय स्टेप जैसे रखते हैं वैसे स्टेप बाय स्टेप वो निकलने स्टार्ट हो जाते हैं। तो अभी ये स्टार्ट हुए जी। तो चेक करें, ये थोड़े से अभी निकले हैं आज। तो ये देखें, ये मैंने 7-8 दिन के जो अंडे रखे हुए थे ना, तो सबके ऊपर मैंने डेट लिख दी हुई थी, जिस जिस डेट को मैंने रखे हुए थे। ये वाले अभी तकरीबन आधे निकल गए हुए हैं, 2-3 दिन से निकल रहे हैं थोड़े थोड़े। तो ये वाले बाकी हैं। तो इसके ऊपर जो है ना, ये थोड़े से मुर्गी के रखे हुए हैं। तो ये ऊपर भी थोड़े से बटेर के हैं। तो जो फेसबुक पे लोग हैं वो फॉलो कर दें और यूट्यूब वाले सब्सक्राइब कर दें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।